सब तोते बोलते थे, लेकिन ये वाला तोता एकदम चुप था। गांव वाले कहते थे, ये तोता किसी काम का नहीं। लेकिन एक रात सब कुछ बदल गया। जब चोर घर में घुसा, तभी वही चुप तोता जोर से चिल्लाया। गांव वाले जाग गए और चोर पकड़ा गया। तभी सब समझ गए, जो सबसे शांत होता है वही सबसे बहादुर होता है। तोता फिर रोने लगा, क्योंकि किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।